गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो अभी मैं सो के उठ चुका था, नाश्ता वास्ता मैंने सब कुछ कर लिया। क्लिनिक के लिए भी मैं तैयार हो चुका हूँ और अभी मैं निकल रहा हूँ सीधा क्लिनिक के लिए। अभी मेरा बुआ खाना बना के दे रही है। यहाँ पे बुआ मेरे लिए बना रही है पराठे। कुछ हो ना हो, लेकिन इसी शरीर के अंदर मैं अपना फैटी लीवर लेके बैठूँगा। और क्या, मम्मी भी रोज़ पराठे दे देती है, यहाँ पे भी पराठे लेके जाऊँगा अब मैं। यही खाऊंगा। मैं अभी अपना खाना वाना पैक करवा के लेके जा रहा हूँ क्लिनिक सीधा। फिर क्लिनिक से जाऊँगा आज मैं अपने घर पे वापस। सो मिलता हूँ अभी मैं आपको निकलने के टाइम पे। गाइस निकल रहा हूँ मैं क्लिनिक के लिए। बाय बुआ, जा रहा हूँ। तो मिलता हूँ मैं आप सभी लोगों को क्लिनिक पे पहुँचने के बाद थोड़ी देर के अंदर। सो गाइस पहुँच चुका हूँ मैं क्लिनिक पे और अभी करता हूँ थोड़ा बहुत क्लिनिक का काम पहले फ़िलहाल जल्दी से। उसके बाद में खाऊँगा मैं अपना खाना और उसके बाद में मिलूँगा मैं आपको थोड़ी ही देर के अंदर। अभी काम वगैरह सारा कुछ हो चुका है, खाना ही मैंने अपना खा चुका हूँ और अभी कुछ ही देर के अंदर मैं निकलने वाला हूँ अपने घर के लिए। अभी मतलब 1:30 बजने वाला है, मतलब 1:30 बज चुका है अभी। और फिर उसके बाद थोड़ी देर में निकल जाऊँगा। आज का मौसम थोड़ा ऐसी है कि मतलब ठीक ठाक है, गर्मी है, उमस है थोड़ी सी, लेकिन हाँ धूप नहीं है। धूप के हिसाब से बहुत अच्छा है कि धूप नहीं है। तो मिलता हूँ फिर मैं आपको थोड़ी देर में अपने घर के लिए। और भगवान की दुआ से बाहर का मौसम बहुत ज़्यादा अच्छा है, मतलब एकदम बिना धूप का। हवा चलने लग गई है, अब ठंडी हवा चल रही है थोड़ी। आपको अभी मैं दिखाता हूँ, देखो ये देखिए यहाँ पे थोड़ी हवा चलने लग गई है, अब ठंडी हवा चल रही है काफ़ी। तो गाइस मिलता हूँ मैं आप सभी लोगों को घर पहुँचने के बाद थोड़ी ही देर के अंदर। सो गाइस मैं घर पे पहुँच चुका हूँ और घमस हो रही है बहुत ज़्यादा घर के अंदर। बाहर तो मौसम थोड़ा अच्छा हो रहा है, लेकिन घर के अंदर इतनी ज़्यादा घमस हो रही है, बहुत ज़्यादा घुटन सी हो रही है। ये देखो मक्खन से रोटी खा रही है तक्षु। मैं इससे कह रहा हूँ मेरे को जुकाम हो रहा है, तो नेचुरल मक्खन हमसे लो। ये नकली मक्खन होता है, मिलावट होती है इनमें 10 तरह की। तो नेचुरल मक्खन मैं दूंगा ना, मैं किस लिए हूँ, इस घर का बड़ा भाई हूँ मैं इनका, तो मैं दूंगा। तो मैं असली चीज़ खिलाऊंगा, कभी किसी चीज़ नकली नहीं खिलाऊंगा कोई चीज़, ठीक है? ओके हाँ, दोनों नहीं, एक लेटे एक बैठे हैं। खिला दो। काले हो गए बाबा 2 दिन में। और क्या। अभी मैं सो के उठा हूँ, आने के बाद मैं खाना वाना खा के अपना सो गया था और अभी फ़िलहाल मैं अपनी चाय पी रहा हूँ। ये भी यहाँ पे मेरी चाय ठंडी हो रही है। ठंडी में इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अभी अभी बिल्कुल बनी थी, इस वजह से गर्म चाय में से पी नहीं जाती है तोता है, मार तोता बुढ़िया। ठीक से लगा झाड़ू, कैसे कलम से चला रही देखिए। यहाँ पे तक्षु सोई पड़ी है। और ये क्या है, वाह भाई वाह, टैडी का झूला बना रखा है, उसके अंदर टैडी सुला रखा है। ये इसका बच्चा हो गया और ये बच्चे की मम्मी सो रही है अभी। क्या कर रहे हो चाची, क्या कर रहे हो? मैं कुछ देखने की कोशिश कर रही हूँ, वीडियो कौन सी? देख रही हूँ कुछ, ताकि मैं भी वीडियो बना सकूँ। कुछ ट्राई कर रही हूँ नया। देखो नीचे जाके बैठ गई मम्मी भी चाहते हुए। तानी ताने तानी, क्या है क्या है? हाँ यक्षित, ओ यक्षित चीज़ें खाएगा, चीज़ें खाएगा। अरे देखो क्या गेम खेलने लग रहा है। क्या खेल रहे हो भाई हैं? मम्मी मम्मी आपका बच्चा कहाँ है? मम्मी वो कहाँ है बच्चा तुम्हारा? ओह यक्षित, देखिए देख मेरा बाबू कौन। ये देखो पागल लड़की, देखो ये ना अलमारी में बंदाबा गिरी ना तो मुंह के बल तो नहीं, खैर टाट के बिल गिरेगी, टाट और फूट जाएगी तुम्हारी। अरे वाह, तुम तो काम भी करते हो। और बाबा यहाँ पे योगा कर रहे हैं।
ये कौन सा योगा कर रहे हो? ये तो भूत बुलाने वाला योगा है। भू है वो तो ठीक है, भू वाला कौन सा है? हाँ समझ गया। अभी नीचे मुकुल भाई आए, हम दोनों कहीं पे जा रहे हैं बाहर घूमने के लिए थोड़ा सा, क्योंकि सुबह से चलने पड़े दिमाग थोड़ा ख़राब हो गया है, तो बाहर ही खड़े हैं। अभी चलते हैं बाहर। जानवर चले यमुना पुलिस वाले खड़े होते ना, उनसे मिलने जा रहा है। ऐसा भी है क्या? उनको लाइसेंस दिखाकर पहले तो नहीं बताया आपने। उनको लाइसेंस दिखाकर आना है इसका। अच्छा लॉन्ग ड्राइव पे तो नहीं जाना? हाँ यार भाई हालत ख़राब हो गई है। लग रहा है इसका मुँह बीमार पड़ा हुआ है। ये अभी मेरे को इसका फ़ोन आया, ये मुझे कहता भाई आजा बाहर चल रहा है। तेरे खुशी से बोल रहा बाहर चल रहा है, मैं बहुत मारूंगा, नहीं तो तेरे टूटनी से मत बजा फालतू के मेरे मुंह पे। देख देख कैसे लपक रहा है, कैसे लपक रहा है, कैसे लपक गया मेरा बाप। जैसे जो मौसम बड़ा प्यार हो गया मैंने। शाम का मौसम तो यार बहुत अच्छा हो जाता है, दोपहर के अंदर यार किलत जाता है। हालत ख़राब हो जाती है दोपहर के अंदर हालत ऐसी खराब हो जाती है, किलत जाते हैं भाई। अरे बैंड बज जाते हैं, बैंड सीरियसली बता रहा हूँ, आज धूप नहीं थी बिल्कुल भी, लेकिन मैं पसीने पूरा तर आया हूँ। भाई राक्षस की तरह हंसना बंद करो यार। मैं बात ही ऐसी करी है तूने पगलेट। मेरी गलती क्या है इसमें भाई? हैं? तू खा रहा है तो खा। आए तुम घूम के? कहाँ से आए घूम के? कहीं तो गए थे। अच्छा आंटी के पास बोलो ना। ए सूप पी रहे, सूप पी रहे, सूप। ओह ये क्या है? अरे वो तो ठीक है, तेरे हाथ में क्या है? क्यों? हाँ ये वही ना बात, ये बोली तुमने सच्चाई। ये तो बात सही है वैसे, कोई काम चोर तो एक नंबर की है। हाँ। और यहाँ पे हमारा कूलर खराब हो गया, अंकल आए नहीं गए ठीक करने के लिए। हाँ। क्या हाल चाल बा? क्योंकि हमारा मन कर रहा है। तबीयत खराब हो रही थी। क्या हो रहा तुझे? खांसी जुकाम बुखार जो कि अभी तक ठीक नहीं हुआ। वो तो नहीं हो रहा है, तीनों को। तुम भी करो। दवाइयों का ढेर लग रहा है ड्रेसिंग टेबल में। चाची सो गए क्या? हाँ ये देखो बाहर भी च्युइंगम गम खेल रहे हैं रात को। सो जाओ चुपचाप, 12 बज रहे हैं। यस कोई दिक्कत? चाचा का तो घोड़े गधे सब फेल हो गए, उनको इतनी गहरी नींद आ गई, उनको होश नहीं है बिल्कुल भी। हाँ। अभी देखते हैं उधर क्या हो रहा है। टाटा टाटा। रोटी सब्जी क्या है? बेसन के कतले। और कुछ सब्जी नहीं है? और कुछ? चलो तो गाइस ब्लॉग को करते हैं एंड मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के अंदर। गुड नाइट, स्वीट ड्रीम्स, टेक केयर।